नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कुंदन है और टीम कुंदन में आपका स्वागत है। दोस्तों मेरे पास आज Vivo Y15 का फ़ोन आया हुआ है जिसमें चार्जिंग प्रॉब्लम आ गया है। तो आज इसका हम चार्जिंग प्रॉब्लम सही करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए हम इसका सीसी पत्ता बाहर निकालते हैं। उससे पहले हमें सारे स्क्रूज़ को खोलना पड़ेगा। तो चलिए हम इसे फटाफट खोल लेते हैं। दोस्तों मैं खोल लिया है और सीसी पत्ता भी हम बाहर निकाल लिए। अब हमें इस सीसी पत्ते को एक फ्रेम में सेट करना है। तो चलिए हम फ्रेम लेते हैं और उसमें हम इसको सेट कर देते हैं। तो दोस्तों मेरा सेट हो गया और इस पर थोड़ा स्प्रे मारना है। हमारा गंदा दिख रहा है तो थोड़ा स्प्रे मार करके इसको साफ़ कर लेते हैं। तो चलिए हम थोड़ा स्प्रे का यूज़ करेंगे। ये रहा हमारा स्प्रे और स्प्रे हमने मार दिया। अब इसे थोड़ा सा साफ़ कर लेते हैं ब्रश से। तो दोस्तों हमारा जैक साफ़ हो गया। अब हमें इस पे पेस्ट लगाना है। थोड़ा सा पेस्ट इस पे लगा देना है। दोस्तों हमारा पेस्ट लग गया। अब इसे आउटगन के माध्यम से इसको बाहर निकालना है। तो चलिए हॉट गन का यूज कर लेते हैं। अब दोस्तों जैक को पूरा हीट करके ही निकालना होता है। जैक जितना अच्छे से हीट होगा उतना अच्छा से हमारा जैक निकल जाएगा। देखिए दोस्तों हमारा जैक हीट हो चुका था और हमारा जैक निकल गया है। अब दोस्तों हमें इस पे थोड़ा सा रंगा लगाना है जिससे हमारा प्रिंट्स जो है उग जाए। तो दोस्तों हमने रंगा लगा लिया। इससे क्या होगा कि हमारा प्रिंट जो है उग जाएगा। तो इसको ब्रश से साफ करते हैं। अब दोस्तों क्या करना है कि हमें एक जैक लेना है जो इसमें लग सके। तो चलिए हम जैक एक ले लेते हैं। ये वाला जैक इसमें लगता है, आप लोग भी देख लेना। तो अब जैक पे थोड़ा सा हमें रंगा चढ़ाना है। उसके लिए हमें सबसे पहले पेस्ट चढ़ाना होता है, उसके बाद हम रंगा चढ़ाते हैं। तो चलिए हम रंगा चढ़ा देते हैं। हमारा दोस्तों हो गया और अब इसको हम लगाने वाले हैं। लगाने से पहले इसको हीट करना पड़ेगा। तो चलिए हम इसे हीट करते हैं।
दोस्तों ऐसे थोड़ा थोड़ा इधर उधर घुमा करके हिट किया जाता है और हिट करके उस पर आराम से जैक को रख दिया जाता है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जैक बैठ गया है। हमने ऊपर से थोड़ा सा प्रेशर दे दिया और इससे भी हमारा जैक आसानी से बैठ गया। दोस्तों हमारा जैक लग चुका है और इस पर थोड़ा सा रंगा चढ़ाना है, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा रंगा इस पे चढ़ा लेते हैं। चारों तरफ हमें घुमा लेना है रंगा को ताकि हमारा प्रिंट अच्छे से बैठ जाए। दोस्तों हमारा हो गया। तो दोस्तों अब इसे क्या करेंगे कि सीसी पत्ते को लगाएंगे और चार्जिंग लगा कर चेक करेंगे हमारा चार्ज हो रहा है नहीं हो रहा है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। देखिए दोस्तों हमारा फ़ोन चार्ज होने लगा है। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।